बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब दही डालेंगे इसमें। ये कीमा मांग रहा है जी, वो कैसे कीमा है बनाएंगे इसको बना बहुत टेस्टी होगा। तो झेलम टेस्टी की तरफ से अब इसमें अदरक डालेंगे। वाला और इसको हम बीच में डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह माशाल्लाह, कीमा हमारा बहुत ज़बरदस्त बन गया है। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन हो गया, टेस्टी हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसको चेक करते हैं कैसी बनी है हमारी रेसिपी। बहुत अच्छी बनी है माशाल्लाह। अस्सलामुअलैकुम पापा की यूट्यूब फैमिली। आज पापा ने दाmpukht कीमा बनाया था जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। अगर आप चाहते हैं कि इसकी फुल रेसिपी आपको शेयर की जाए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको इसकी फुल रेसिपी चाहिए। तो इंशाल्लाह हम ज़रूर आगे अपलोड करेंगे न्यू वीडियो। अगर ज़िंदगी रही तो दोबारा मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें, हमें दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।